मुकुट है ज्येष्ठ ही पाता हमारा। वचन सुन कै कही कुछ भी न बोली, गरल की गांठ होठों पर न घोली। विवश थी वाक्य उनके सह गई वह, अधर ही काट कर बस रह गई वह। अनुज की ओर तब अवलोक करके कहा प्रभु ने उन्हें यह रोक करके, रहो सौमित्र तुम क्या कह रहे हो, संभालो वेग देखो बह रहे हो। रहु सौमित्र बोलो चुप रहूं मैं, तथा अन्याय चुप रह कर सहूं मैं। असंभव है कभी होगा न ऐसा, वही होगा कि है कुल धर्म जैसा। चलो सिंहासन स्थित हो सभा में, वही हो जो कि समुचित हो सभा में। चले वो भी कि जो हो विघ्नकारी, कहो तो लौट दूं यह भूमि सारी। खड़ा है पार्श्व में लक्ष्मण तुम्हारे, मरे आकर अभी अरिगन तुम्हारे। अमरगन भी नहीं अनिवार्य मुझको, सुनूं मैं कौन दुष्कर कार्य मुझको। तुम्हें कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, स्वयं सौमित्र ही आगे अरेगा। मुझे आदेश देकर देख लीजिए, न मन में नाथ कुछ संकोच कीजिए। इधर मैं दास लक्ष्मण हूँ तुम्हारा, उधर हो जाए चाहे लोक सारा। नहीं अधिकार अपना वीर खोते, उचित आदेश ही है मान्य होते। खड़ी है माँ बनी जो नागिनी यह, अनरिया की जनी हतभागिनी यह। अभी विषदंत इसके तोड़ दूंगा, न रोको तुम तभी मैं शांत हूँगा। बने इस दस्युजा के दास है जो, इसी से दे रहे वनवास है जो। पिता है वे हमारे या कहूँ क्या, कहो हे आर्य फिर भी चुप रहूं क्या। कहा प्रभु ने कि हाँ बस चुप रहो तुम, अरुंतुद वाक्य कहते हो अहो तुम। जताते कोप किस पर हो कहो तुम, सुनो जो मैं कहूँ चंचल न हो तुम। मुझे जाता समझ कर आज वन को, न यो कुलसित करो प्रेमांध मन को। तुम्ही को तात यदि वनवास देते, उन्हें तो क्या तुम्ही यूं त्रास देते। पिता जिस धर्म पर यूं मर रहे हैं, नहीं जो इष्ट वही भी कर रहे हैं। इन्हीं कुल केतु के हम पुत्र होकर, करे राजत्व क्या वह धर्म खोकर। प्रकृति मेरी स्वयं तुम जानते हो, वृथा हट हाय फिर क्यों ठानते हो।